एक किसान के पास एक मुर्गी थी जो अंडे देती थी और उनमें से बच्चे निकलते थे। लेकिन किसान को और भी चूजे चाहिए थे, इसलिए उसने मुर्गी को एक दवा दी जिससे मुर्गी ने बहुत सारे बच्चे देना शुरू कर दिए। अब किसान का फार्म चूजों से भर गया। मुर्गी के बच्चे अब पूरे गांव और शहर में फैल गए। हर जगह सिर्फ चूजे ही चूजे नजर आने लगे। फिर रेस्क्यू टीम मुर्गी को पकड़ती है और उसे एक दवा देती है। अब मुर्गी ठीक हो जाती है और रोने लगती है। फिर भी किसी ने लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।